Welcome song together. Start everyone. We welcome you to school today, school today, school today. We welcome you to school today. Please come and play. We are glad to have you here today, here today, here today. We are glad to have you here today. Yes, it's a special day. Welcome everyone. Welcome to the new and beautiful, beautiful, beautiful day like you all. Chalo. Come on, bachcho, now be active. Be attentive in the class. Okay, chalo. Now, let's sing God's Love. Come on, and I'm looking at every one of you. Chalo, jaldi, come on fast. We'll sing it together. Start. God's Love. It's so wonderful, God's love. It's so wonderful, God's love. It's so wonderful love. So wonderful love. So high, we can't get over it. So high, we can't get over it. So deep, we can't get under it, so deep. We can't get under it, so wide. We can't get around it, so wide. We can't get around it, so wonderful love. So wonderful love. All right, kiddos. Now, stand up everyone for national anthem. Come on, stand up for national anthem. Advika, adjust the camera so that I can see you. Let's start. Attention, thumbs inside, fingers on the top, and hands by your side. Now, no one is going to move. Okay, attention. जने गने मने अधिनायक जय हे भारत भाग्य विधाता पंजाब सिंध गुजरात मराठा द्राविड उत्कल बंग विंध्य हिमाचल यमुना गंगा उच्चल जलधि तरंग तभी शुभ नामे जागे तभी शुभ आशीष मांगे गाहे तब जय गाथा जन गण मंगल दायक जय हे भारत भाग्य विधाता जय हे जय हे जय हे जय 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 हे जय हिंद. ओके, नाउ सिट डाउन. सो फर्स्ट ऑफ ऑल आई वांट टू से बच्चो दैट इन द क्लास यू शुड वेयर यूनिफॉर्म. नाउ ऑल्सो व्हेन मोस्ट ऑफ यू आर सिटिंग इन द कलर ड्रेस, सो दिस इज यू आर अटेंडिंग योर स्कूल ओनली ना योर क्लास, सो यू शुड वेयर योर यूनिफॉर्म. आपको सबको यूनिफॉर्म पहनना है ना. ऑल राइट, चलो. एंड वन मोर थिंग, बी पंचुअल इन योर क्लास. आपको आपकी क्लास में पंचुअल रहना है, ठीक है. छुट्टी नहीं करनी है. बी पंचुअल, बी रेगुलर इन योर क्लास. इट विल बी फ्रूटफुल फॉर यू ओनली. रिविजन होता है एवरीथिंग, तो आपके लिए अच्छी है सारी चीजें. ऑल राइट, चलो. नाउ बच्चो, लेट्स से टुगेदर द वीक डेज. Okay, come on, say. Ma'am, about this, you should ask Navya's mother. Kindly, you call in school and you should ask it. I know that, ma'am, but ma'am, I don't have any idea about it. We will be starting from December, hope so. And
Exactly, I don't know about it. If you want to know about it, you kindly call at the school. Ma'am, I'm telling you na, ke I don't have any idea about it. Means most probably we are thinking from December, but exactly I can't say anything to you. So it's better you ask, you come to school and ask about it or you call. Okay? Chalo, now bachcho, let's... All right, ma'am. Okay, sure. Come on, say the weekdays together, bachcho. Come on. Start. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, and Sunday. Achha, yesterday was Sunday. Sunday was the holiday, hai na? Yesterday was Sunday. So, aaj kaun sa day hua? Which day is today? Today is Monday. Today is Monday. Okay. And the date is 22 November 2021. What is the date today? 22 November 2021. And the day is Monday. Okay. Chalo, let's say together the months of a year. Start. How many months are there in a year? Rudraksh, pay attention. Rishel, I'm talking about months, beta. Months are 12. There are 12 months in a year. Okay, come on, say. January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, and December. Okay, Paki, no problem. If you have any genuine reason for not wearing the uniform, that's okay. All right. So, as I told you just now, which month is going on? November. And November is the 11th month. That's why we used to write 11 in the date instead of November. Theek hai? Chalo. Now let's start the class. So, bachcho, we'll start the class with our Hindi work. Okay. So, come on, get your Hindi copy. And what you have to do, you all know that. You have to write down the date first. That is 22-11-2021. And acha, today we are going to start a new matra as we had completed ek hi matra. Humne ek hi matra complete kar liye. So today we are going to start a new matra. So first of all, bachcho, hum log sari matra revise karenge. Then we'll move to next. Theek hai? Chalo, pay attention, bachcho. Come on, pay attention here. Okay. So first is A ki matra. A ki matra. A ki matra jis akshar mein lagti hai, usme A ka sound aata hai. Ka, fa, ba. Okay. A ki matra ke baad aati hai choti E ki matra. Choti E ki matra jis akshar mein lagti hai, usme I ka sound aata hai. Maine aapko pehle bhi bataya tha, badi E and choti E. दोनों का साउंड ई होता है. ओके, दोनों में डिफरेंस ही होता है कि छोटी ई का साउंड शॉर्ट होता है ई की बी सी, और बड़ी ई का साउंड लॉन्ग होता है लाइक की बी फी ती लाइक दिस. ओके, देन छोटी ई की मात्रा बड़ी ई की मात्रा के बाद आता है छोटा ऊ. छोटे ऊ की मात्रा, छोटे ऊ की मात्रा जिस अक्षर में लगती है उसमें ऊ का साउंड आता है. अच्छा, जैसे छोटी ई और बड़ी ई दोनों का साउंड ई है, ओनली द डिफरेंस इज कि छोटी ई का साउंड शॉर्ट है ई और बड़ी ई का साउंड लॉन्ग है ई. उसी तरह से छोटा ऊ
और बड़ा ऊ, दोनों का साउंड ऊ है. द डिफरेंस इज कि छोटे ऊ का साउंड शॉर्ट है, लाइक ऊ, कु, बु, फु, इस तरह से. और बड़े ऊ का साउंड लॉन्ग है, लाइक कू, बू, फू, तू, इस तरह से. ऑल राइट, देन बड़े ऊ के बाद आता है ए. ए की मात्रा मैम ने आपको बताया था, ए की मात्रा हमेशा स्टैंडिंग लाइन पर लगती है. ठीक है, ए की मात्रा का साउंड ए होता है, लाइक के, बे, ते, फे, इस तरह से. सो वी हैड कंप्लीटेड टिल ए की मात्रा. ऑल राइट, नाउ अब हम ए की मात्रा के बाद आएंगे. ए के बाद कौन सा अक्षर आता है? आए. कौन सा अक्षर आता है? आए. ओके, तो आए की मात्रा, जैसे आप ए की मात्रा लगाते हो, ए की मात्रा में एक मात्रा लगती है, आए की मात्रा में आपको दो मात्रा लगानी है, लाइक दिस. अंडरस्टूड? समझ में आया आपको? इसका साउंड होता है आए. जिसमें आए की मात्रा आएगी उसमें आए का साउंड आएगा. जैसे हमने का में आए की मात्रा लगाई, कए. बा में आए की मात्रा लगाई, बए. ठीक है, सा में आए की मात्रा लगाई, सए. लाइक दिस. ऑल राइट, जिसमें भी आए की मात्रा आती है उसमें आए का साउंड आता है, कए, बए, सए. लाइक दिस. ए की मात्रा की तरह आए की मात्रा भी वी ऑलवेज हैव टू राइट ऑन स्टैंडिंग लाइन. जहां पर स्टैंडिंग लाइन है वहां से आपको मात्रा बनानी है. ए की मात्रा में एक मात्रा लगती है, आई की मात्रा में वी हैव टू मेक टू मात्रास. स्टार्टिंग फ्रॉम द सेम पॉइंट, उसी पॉइंट से स्टार्ट करना है एंड ऑलवेज आपको स्टैंडिंग लाइन पे लगाना है. तो बच्चों ये कौन सी मात्रा है? आई की मात्रा. कम ऑन से, आई की मात्रा. कौन सी मात्रा है? आई की मात्रा. तो आज हम आई की मात्रा के व्यंजन लिखेंगे. ठीक है, चलो लेट्स स्टार्ट. स्टार्ट करें. हैव यू रिटन द डेट? आपने डेट लिख ली? चलो लेट्स स्टार्ट. इफ यू वॉन्ट टू राइट डाउन द हेडिंग देन राइट डाउन द हेडिंग. ए की मात्रा. चलो स्टार्ट करें बच्चों. चिल्ड्रन कैन वी स्टार्ट? आपको आई की मात्रा समझ में आई ना? स्टैंडिंग लाइन जहां पर भी होगी वहां से आपको स्टार्ट करना है, वन स्लांट लाइन एंड कर. देन सेम ऑन द सेम फ्रॉम द सेम पॉइंट यू हैव टू स्टार्ट द सेकंड वन, स्लांट लाइन एंड कर, लाइक दिस. ओके, चलो लेट स्टार्ट. क, क में आई की मात्रा, कै. देन ख में आई की मात्रा, खै. आई की मात्रा में आई का साउंड आता है. जिस अक्षर में हम आई की मात्रा लगाएंगे उसमें आई का साउंड आएगा. ठीक है, देन ग में आई की मात्रा, गए. रीड एंड राइट.
देन घ में ऐ की मात्रा घय और अण। नाउ छ में ऐ की मात्रा चय, छ में ऐ की मात्रा चय। जो आप ऐ की मात्रा बनाते हो दोनों मात्रा सेम पॉइंट से स्टार्ट होंगी। यू हैव टू स्टार्ट बोथ द मात्रास फ्रॉम द सेम पॉइंट। से एंड राइट बच्चों, रीड एंड राइट। देन जामे आय की मात्रा जय, झामे आय की मात्रा जय एंड निया। देन टा में ऐ की मात्रा टय, था में ऐ की मात्रा थय। देन दा में ऐ की मात्रा दय। धा में ऐ की मात्रा धय एंड ना में ऐ की मात्रा ण। रीड एंड राइट बच्चों, रीड एंड राइट। ऑल राइट देन ता में आय की मात्रा तय, सो सॉरी आई रिटन रॉन्ग दिस, ट देन ठ ठय, देन डा में आय की मात्रा डय एंड ढा में आय की मात्रा ढय। करेक्टेड बच्चे, सो सॉरी आई रिटन रॉन्ग। देन ता में आय की मात्रा तय, था में आय की मात्रा थय, थ में आपको जो ऊपर स्लीपिंग लाइन है आपको मैंने पहले भी बताया था के जो स्लीपिंग लाइन है वो पूरी नहीं आती है, ठीक है। देन दा में आय की मात्रा दय, धा में आय की मात्रा धय एंड ना में आय की मात्रा नय। थ ध भ जो भी ऐसे अक्षर है जिनमें ऊपर राउंड आता है उनमें जो पच्छा थे स्लीपिंग लाइन वो पूरी नहीं लगती है, ठीक है। देन पा में आय की मात्रा पय, फा में आय की मात्रा फय। देन बा में आय की मात्रा बय,
भा में आई की मात्रा भय और मा में आई की मात्रा मय. इन दिस वे यू हैव टू राइट ऑल द व्यंजन्स. चलो सो एज आई डोंट हैव स्पेस आई एम रेजिंग दिस. ओके नाउ या में आई की मात्रा ये रा में आई की मात्रा रय. ला में आई की मात्रा बोल का लिखो सब लय. देन वा में आई की मात्रा वय और शा में आई की मात्रा शय. आए आए की मात्रा जिस अक्षर में लगती है उसमें कौन सा साउंड आता है? आए का साउंड आता है. यय रय लय वय और शय. देन शा में आए की मात्रा शय. देन सा सा में आई की मात्रा हमने लगाई तो सा बन गया सय. हा में आई की मात्रा हाय. देन शा में आई की मात्रा शय. त्रा में आई की मात्रा त्रय और ग्या. ग्या में आई की मात्रा ग्यय. ओके ये दो मात्रा किसकी है? अए अए की मात्रा है. ठीक है इसे अए प्रोनाउंस करेंगे. सिंपल एक मात्रा वाला होता है ए के खे गे और दो मात्रा वाला अए बोलेंगे हम कए गए खए. ऑल राइट pick you have to get your awareness skill book open page number 4646 page number 4646 your awareness skill book page number 4646 so today we are going to learn about vehicles. So you all know what are vehicles. What are vehicles? The things which help us to go from one place to another. एक ऐसी चीज, ऐसी तरह की चीजें जो हमें एक जगह से दूसरी जगह ले जाने में हेल्प करती हैं. ओके अभी हम बाहर निकले एंड वी वॉन्ट टू गो टू मार्केट. ओके सो अगर हमें मार्केट जाना है तो हम क्या करेंगे? मार्केट अगर नियर बाय है तो दैट्स ओके, विल गो बाय वॉकिंग. बट अगर मार्केट या गार्डन दूर है एंड इफ यू वॉन्ट टू गो देयर तो क्या हम पैदल जा सकते हैं? If it is far away, अगर वो दूर है तो क्या हम पैदल जा सकते हैं? No, we can't go. So we will be needing something to take away from our home to there. जैसे for example, auto, car, bike, scooter, है ना? और अगर city के बाहर हमें जाना है, if we want to go out of the town, out of the city, तो फिर we will be needing bus, train, aeroplane. All right? So the things which takes us from one place to another are known as transport. Or transport mein kya cheeze aati? Vehicles. There are different kinds of vehicles. Theek hai? So some vehicles are slow and some vehicles are fast. Kuch vehicles aisi hoti hain jo slow hoti hain, like bicycle. Theek hai? अगर हम बाइसिकल यूज करेंगे, इफ यू आर गोइंग समवेयर विद बाइसिकल, तो हम कैसे जाएंगे? स्लोली स्लोली, क्योंकि बाइसिकल तो स्लो चलती है. हम उसे कार की तरह फास्ट चला सकते हैं क्या? यस और नो? नो.
वो कार की जितनी फास्ट या स्कूटर की जितनी फास्ट नहीं चल सकती, बाइसिकल थोड़ी स्लो चलेगी, है ना। एंड रिक्शा, साइकिल रिक्शा, दैट ऑल्सो इज स्लो व्हीकल, क्योंकि वो भी स्लोली चलता है, क्योंकि उसमें भी पेडल मारने पड़ेंगे चलाने वाले को, एंड स्लोली स्लोली वो चलेगा। तो व्हीकल्स आर दोस विच यूज टू कैरी अस फ्रॉम वन प्लेस टू अनदर। व्हीकल सुने कहते हैं जो हमें एक जगह से दूसरी जगह ले जाने में मदद करते हैं। तो दैट कैन बी ईदर स्लो और फास्ट, वो या तो स्लो हो सकते हैं या फास्ट हो सकते हैं, ठीक है, दोनों तरह के व्हीकल्स हो सकते हैं। ऑल राइट बच्चों, द मीटिंग इज अबाउट टू गेट ओवर, तो अगर हमारा जो भी चीज रह जाएगा विल रिज्यूम इट इन द सेकेंड स्लॉट, ठीक है, विल रिज्यूम दिस पार्ट इन द सेकेंड स्लॉट इफ द मीटिंग एंड इन बिटवीन। सो देर आर सो मेनी थिंग्स, लाइक अभी जैसे मैंने आपको बताया, अगर हमें सिटी में ही कहीं जाना है, इफ यू वॉन्ट टू गो इन द सिटी ओनली, तो वी कैन यूज स्कूटर, कार, बाइक, साइकिल, ऑटो रिक्शा, साइकिल रिक्शा, मेनी थिंग्स आर देयर। बट अगर हमें सिटी के बाहर जाना है, इफ यू आर थिंकिंग ऑफ गोइंग आउट समवेयर, कोटा से अगर हमें बाहर जाना है, तो क्या हम साइकिल ले जा सकते हैं कि चलो हम तो साइकिल से जाएंगे? नहीं, है ना। तो फॉर दैट वी विल बी नीडिंग बस, ट्रेन, कार, इन सब चीजों से हम बाहर जा सकते हैं, एरोप्लेन।